तो दोस्तों आपने मटका बिरयानी, मटका चाय, मटका पास्ता, मटका फ्राइज और मटका फलूदा तो बहुत खा लिया होगा। मैं आज आपके लेकर आया एक बहुत ही यूनिक और ज़बरदस्त किस्म का मटका पान। बहुत ही यूनिक और बहुत ही ज़बरदस्त है और इसमें इतने ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स ऐड करे जाते हैं। जब आप इसको खाएंगे तो वाकई में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि स्पेशल शाही मटका पान है यहाँ पर। तो चले देखते हैं किस तरह से तैयार किया जाता है, इसकी प्राइस और ये कहाँ पर मिलता है, सारे मालूम आपको दूंगा। तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपका नाम क्या है? मोहम्मद जुबैर। अच्छा मोहम्मद जुबैर, ये मटका तो आ गया, इसमें सबसे पहले आपने क्या ऐड करा है? सबसे पहले पान लगा है। ठीक है, पान आ गया उसके अंदर। अच्छा उसके ऊपर सेकंड स्टेप क्या आ गया? चांदी के वर्क। चांदी के वर्क आ गए, ज़बरदस्त। अच्छा लुक आ गई इसकी चांदी के वर्क से ही, अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ ये। अच्छा अभी क्या डाल रहे हैं? पाइनएप्पल खोपरा। पाइनएप्पल खोपरा। ब्लूबेरी। अच्छा ऐसा ये